अगर आप सिंगर हैं, अगर आप टीचर हैं, अगर आप एजुकेटर हैं, तो कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम आ रही होगी गले में, है ना। तो कोई नहीं, आई हैव ए सोल्यूशन, आई हैव ए फॉरेन कंपनी का एलो टर्न, जो कि है पूरा बना हुआ है टर्मेरिक से, हल्दी से, ठीक है। अब हल्दी के फायदे तो आप सभी को पता है, ठीक है। तो कोई नहीं, आप इसको रोज डेली लिया करें, मैं भी लेता हूँ। देखो आप, मैं भी मतलब मैंने पूरी स्ट्रिप खाली कर चुकी है, बस एक बचा है, एक भी मैं आपके सामने लेकर बताता हूँ अभी। कोई नहीं, ये खत्म हो गया तो ये बचा है, ठीक है। आप भी इसको ले सकते हैं, ये स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है। आप भी लीजिए, बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, अमेजिंग प्रोडक्ट।